है आपका? सौरभ हूँ। क्या प्रॉब्लम थी आपको? तो बैक में प्रॉब्लम थी। कब से हो रहा था बैक पेन ये आपका? कम से कम 2 साल हो गए। 2 साल हो गए थे। अच्छा, आपने इससे पहले क्या ट्रीटमेंट लिए थे? इससे पहले बहुत जगह मतलब चटकबाई, कमर और मालिश भी करवाई, भी मालिश? लगवाया अच्छा और डॉक्टरों के पास भी गया बहुत जगह। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, तो जो है वहाँ से कोई आराम नहीं मिला? वहाँ से मतलब कुछ भी आराम नहीं ज़्यादा। अच्छा अच्छा अच्छा, जैसे अभी आप मूवमेंट केयर फिजियोथेरेपी सेंटर आए हाँ और अभी आपने जो है वो एक ही सेशन लिया मेरे हाँ। ख्याल से, एक सेशन में जो है वो आपको कैसा लग रहा है सर? अभी मतलब 90% तो ऐसा लग रहा है। 90% आपको ठीक है सर।